सो गाइस अभी हमारे हाथ में सैमसंग का A04e जो कि एक पुराना स्मार्टफोन है, बट अभी एक डिस्काउंट हाई इस पे चल रहा है, इसलिए मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। तो इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में पहले बात कर लेते हैं। सो इसका जो डिस्प्ले दिया हुआ है वो आपको एक 6.5 इंचेस का डिस्प्ले मिल जाता है। ये नॉर्मल एक मतलब एलईडी डिस्प्ले नॉर्मल है। एंड इसमें जो है Android 12 आपको देखने को मिल जाएगा। प्रोसेसर की बात करें तो P35 का इसमें प्रोसेसर है। एंड माइक्रो एचडी के लिए आपको डेडिकेटेड स्लॉट इसमें मिल जाएगा। इसमें 5-6 वेरिएंट आपको देखने को मिल जाता है, जैसे 332, 464, 4128 ऐसे वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। कैमरा सेटअप की बात करो तो 13+2 मेगापिक्सल का इसका कैमरा है। एंड सेल्फी की बात करो तो 5 मेगापिक्सल इसमें आपको देखने को मिल जाता है। वीडियो रेजोल्यूशन इसका 1080 30 FPS पर ये वर्क करता है। एंड काफी हद तक ठीक ठाक